बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। वक़ास साहब के सामने हाज़िर है। आज की वीडियो के अंदर हमने बर्ड्स को पकड़ने का तरीका देखना है कि हम लव बर्ड्स को किस तरह से अपने हाथ के अंदर होल्ड कर सकते हैं। ठीक है, कुछ सब्सक्राइबर थे जिनका काफ़ी दिनों से ये इसरार था कि वक़ास भाई बर्ड्स को हाथ में पकड़ने का तरीका बताएँ। हम लोग बर्ड्स को पकड़ते हैं, हमसे बर्ड्स पकड़ा नहीं जाता, बर्ड्स या तो फ्लाई कर जाता है या फिर वो हमें काटना शुरू कर देता है। तो इस वजह से बर्ड्स हमसे सही प्रॉपर्ली तरीके से पकड़ा नहीं जाता। तो आप हमें बर्ड्स पकड़ने का कोई सही तरीका बताएं जिससे बर्ड्स एक तो काटे भी ना और बर्ड्स को किसी भी किस्म का कोई नुकसान ना हो। ठीक है, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। कुछ फैक्ट्स देखेंगे कि बर्ड्स को पकड़ने के लिए क्या क्या चीज़ें होती हैं जो ज़रूरी हैं और जिससे बर्ड्स को नुकसान भी ना हो और बर्ड्स ईज़िली हाथ के अंदर पकड़ा भी जाए। ठीक है जी, तो चलें टाइम को ज़ाया किए बगैर आज इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। इस टॉपिक पे हल्की फुल्की बात करते हैं जी, बिस्मिल्लाह करते हैं। अच्छा, सबसे पहले जो चीज़ है बर्ड्स को पकड़ने के लिए वो ये है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। बस मेन जो चीज़ है ना बर्ड्स को पकड़ने की वो है कॉन्फिडेंस। आप जितना कॉन्फिडेंट हो के बर्ड्स को पकड़ेंगे उतना ही बर्ड्स अच्छे तरीके से आपके हाथ के अंदर कंफर्टेबल रहेगा। अगर आप डर डर के बर्ड को पकड़ेंगे कि मुझे काट ना ले या मुझे कोई नुकसान ना पहुंचा ले, तो वो फिर बर्ड क्या होगा, बर्ड आपको उसी तरह ही ट्रीट करेगा। ठीक है, तो आपसे फिर कंफर्टेबली बर्ड पकड़ा नहीं जाएगा। पहली तो चीज़ आ गई जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है वो है कॉन्फिडेंट रहें। आप जिस भी किस्म का बर्ड पकड़ रहे हो, चाहे वो छोटा एक फिंची से लेके चाहे बड़े से बड़े बर्ड तक, मकाओ तक ही क्यों ना हो जाए। ठीक है, इन छोटे से लेकर बड़े तक जिस भी किस्म का बर्ड हो उसको पकड़ने के लिए सबसे पहले जो मेन जो चीज़ है ना वो है आपका कॉन्फिडेंस। आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अच्छा, अब बर्ड्स को पकड़ने के लिए मैंने पहले भी अपनी वीडियोज़ के अंदर बताया हुआ है कि आपके पास एक कैचर होना चाहिए। ठीक है, बर्ड्स को पकड़ने के लिए कोई एक कैचर का आपने इस्तेमाल करना है। आपने बर्ड्स को डायरेक्टली हाथ से नहीं पकड़ना। अगर आपको इतना एक्सपीरियंस नहीं है कि आप फर्स्ट टाइम बर्ड्स को पकड़ सकें उसके केज में से, तो फिर आप कोशिश करेंगे बर्ड को हाथ से कभी भी ना पकड़ें। ठीक है, उसकी मैंने रीज़न जो बताई हैं वो ये हैं कि अगर आप फर्स्ट टाइम बर्ड्स को नहीं पकड़ पाते, बर्ड जो है वो फ्लाई करता है, डरता है आपसे पकड़ने के दौरान, और वो कभी किसी जाली के साथ टकराता है जाके, कभी दूसरी जाली के साथ टकराता है। इससे उसके जो फ्लाइंग जो फैदर हैं वो टूटने का भी ख़तरा होता है और उनके ज़ख्मी होने का भी ख़तरा होता है। बर्ड्स की जो फ्लाइंग है वो भी डिस्टर्ब हो सकती है। अक्सर ऐसे होता है, ख़ास तौर पर जो चिक्स होते हैं छोटे, जब आप उनको पकड़े होते हैं, तो जब आप किसी बच्चे को पकड़ने की कोशिश करते हैं और आप फर्स्ट टाइम उसको नहीं ग्रैब कर पाते, तो उसके दौरान क्या होता है, बच्चा फड़फड़ाता है, कभी इधर लगेगा कभी दूसरी साइड पे लगेगा। तो उसके जो फ्लाइंग फैदर हैं वो एक तो वैसे ही वो बच्चा होता है, कमज़ोर होता है, और दूसरा ये कि जब इस सूरत के अंदर उसके फ्लाइंग फैदर जो है वो टूटने का और उनको डैमेज होने का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, फिर उसकी फ्लाइंग के अंदर भी इश्यूज़ आ जाता है। ठीक है, पहली तो बात ये होगी कि आपने कैचर का इस्तेमाल करना है। मेरे पास ये जो कैचर है, आपको इससे भी अच्छे अच्छे किस्म के कैचर मार्केट के अंदर मिल जाएंगे जिनकी ये जो बाउंड्री होती है ना, ये वाला जो हिस्सा होता है, यहाँ पे आपको रबड़ का वो होता है गोल ना बना होता है, फोम टाइप का ना एक उन्होंने दायरा बनाया होता है गोल। उसका ये फ़ायदा होता है कि जब आप बर्ड्स को पकड़ते हैं तो जब आप ऐसे कैच करने लगते हैं बर्ड्स को, तो बर्ड्स डायरेक्टली अगर इस जगह पे भी लग जाता है ना ये लोहे वाली जगह पे, तो बर्ड्स को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचता। मेरा क्योंकि ये सादा है तो, लेकिन आप लोगों ने कोशिश करनी है, ये वैसे पुराना हो चुका है तो, लेकिन आप लोगों ने कोशिश करनी है कि आप लोगों ने जब भी कैचर लेना तो उसके इर्द गिर्द रबड़ का या फिर फोम का ना कोई ऐसा गोल दायरा बना हुआ हो। ठीक है, यहाँ पे काफ़ी मोटा होता है तो उससे बर्ड्स को पकड़ने के हवाले से भी कोई नुकसान नहीं पहुँचता। अगर ये चीज़ बर्ड्स को लग भी जाती है तो बर्ड्स को नुकसान नहीं पहुँचता। ठीक है, तो कैचर का इस्तेमाल आपने लाजमी करना है बर्ड को पकड़ते हुए। ये दूसरा पॉइंट आ गया। तो अब कुछ बर्ड्स पकड़ते हैं और बाकी के जो पॉइंट्स हैं वो आपको बर्ड्स पकड़ के बताते हैं कि और किन किन पॉइंट्स को आपने मद्देनज़र रखना है बर्ड्स को पकड़ने के हवाले से। ठीक है जी, अच्छा जी, ये मेरे हाथ में एक बर्ड आ चुका है। जो बर्ड को पकड़ने का जो सही तरीका होता है ना वो ये है कि अगर आप राइट हैंडर हैं, मतलब आपका राइट जो हैंड है वो ज़्यादा काम करता है, वो नॉर्मली आपका यूज़ हो रहा होता है आम रूटीन के अंदर, तो आपने कोशिश करनी है बर्ड को उसके ऑपोजिट साइड पे पकड़ें। ये एक जो जेन्युइन तरीका होता है बर्ड को पकड़ने का वो ये होता है कि अगर आप राइट हैंडर हैं तो आपने कोशिश करनी है बर्ड को लेफ्ट हैंड के अंदर पकड़ें। अगर आप लेफ्ट हैंडर हैं, आपका जो नॉर्मली यूज़ होने वाला जो हाथ है वो है बायाँ, तो आपने कोशिश करनी है बर्ड्स को अपने दाएँ हाथ के अंदर पकड़ें। इसका क्या मकसद होता है? इसका मकसद ये है, ये ज़्यादातर काम आता है जब आपने रिंग पहनाना होता है बर्ड को। ठीक है, जब आप रिंग पहनाएंगे, अगर आपने दाएं हाथ में बर्ड पकड़ा हुआ है और आप हैवी राइट हैंडर हैं तो फिर बाएं हाथ से आपको कभी भी रिंग आसानी से नहीं पहनाया जाएगा। ठीक है,
तो जब भी आपने रिंग पहनाना आपने ऑपोजिट हैंड में बर्ड को पकड़ना है। मतलब अब जैसे मेरा राइट हैंड है काम वाला, तो मैं बर्ड को लेफ्ट हैंड में पकड़ूंगा और इजीली जो मेरा राइट हैंड है वो इजीली वर्क कर रहा होगा जब मैं इसको रिंग पहनाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, जैसे इसको ये देखें मैंने रिंग पहनाया हुआ है पहले का ही, तो रिंग पहनाने के हवाले से भी ये चीज़ एक कारआमद होती है। और दूसरा ये है कि बाद औक़ात कुछ बर्ड्स होते हैं उनके आपने फ्लाइंग फैदर चेक करने होते हैं, उनके आपने जो टेल बार है वो चेक करनी होती है, उनकी आपने रंप चेक करनी होती है। तो अगर आप ये लेफ़्ट हैंडर, आप ये देखें ये मेरे से पूरे तरीके से खुल नहीं पा रहा होगा। ठीक है, ये देखें अब मैंने खोल तो लिया फ़िलहाल किसी ना किसी तरह, लेकिन अक्सर औक़ात होता है कि जो एक न्यू फैंसर होगा उससे इस तरह से उसके फ्लाइंग फैदर नहीं खुल पाएंगे। ठीक है, तो इससे क्या होता है कि आपको राइट हैंड का इस्तेमाल करना पड़ता है, तो ईज़िली आप उसके जो फैदर हैं उसको इस तरह से ईज़िली खोल पाते हैं। ठीक है जी, तो ये एक फ़ायदा होता है। तो अब बात कर लेते हैं बर्ड को हाथ में पकड़ने की। मैं जब भी बर्ड को पकड़ता हूँ ये जो दो उंगलियाँ होती हैं इनके दरमियान में मैं बर्ड की जो गर्दन है उसको होल्ड कर लेता हूँ। ठीक है, अब होल्ड करने से मुराद या इन दोनों उंगलियों के दरमियान बर्ड को पकड़ने से मुराद ये नहीं है कि उसको आपने अच्छी तरह से दबाना, उसकी गर्दन को दबा देना, ऐसा नहीं होता। आपने बिल्कुल लाइट हाथ रखना है, बिल्कुल नरम हाथों से उसको पकड़ लेना है। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये देखें जैसे आपको नज़र भी आ रहा होगा, एक ये उंगली और एक ये उंगली। ठीक है, ये देखें ये दो उंगलियां हैं, इन दोनों उंगलियों के दरमियान में मेरे बर्ड का क्या है, मेरा सर है। अब ये किसी भी तरीके से मुझे काट नहीं पाएगा। वजह क्या है, इसकी ये जो गर्दन है, गर्दन को मैंने यहाँ से होल्ड किया हुआ। ठीक है, इसका ये जो सर है इस पोजीशन से ज़्यादा नीचे आ ही नहीं सकता। अगर ये मुझे यहाँ पे बाइट करने की कोशिश करेगा वो ये सर नीचे कर ही नहीं पाएगा। ठीक है, यहाँ पे आके इसका जो हेड है वो होल्ड हो चुका है, वो आप समझ लेंगे स्टक हो चुका है यहाँ पे आके। एक इसका ये फ़ायदा, मैं जब भी बर्ड को पकड़ता हूँ इन दो उंगलियों के दरमियान में पकड़ता हूँ इस तरह से। कुछ लोग होते हैं वो बर्ड्स को पकड़ने का एक ये भी तरीका होता है ये वाला। ठीक है, कुछ लोग बर्ड्स को इस तरह से भी पकड़ते हैं। अब इसमें मकसद क्या है, इसमें अब इधर से आपको मैं दिखाता हूँ। अब ये जो आपका बायां जो हाथ का अगर अंगूठा है तो अंगूठा आपका बिल्कुल इसके सर के ऊपर होना चाहिए। अंगूठे को आपने इस तरह से नहीं करना, ये देखें। ठीक है, अगर आप इस तरह से अंगूठे को करेंगे तो बर्ड आपको काटने की कोशिश लाजमी करेगा, बर्ड आपको काटेगा और काटने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। आपने अंगूठा जब भी रखना है यहाँ पे इस तरह से रखना। ठीक है, अंगूठा आपने यहाँ पे रखना है और ये जो आपका बाकी का जो बॉडी का जो हिस्सा होगा इसको आपने उसके पेट के ऊपर इस तरह से दबा लेना। ठीक है, तो फिर बर्ड आपको कभी भी नहीं काट पाएगा इस तरह से। अगर ज़्यादा मसला हो तो आप इस उंगली को साइड पे भी कर सकते हैं, तो ये भी तरीका ठीक है। लेकिन मैं जो मेरा जो ऑथेंटिक तरीका है वो मैं ये है कि ये वाला, मैं इस तरह से बर्ड को पकड़ता हूँ। और बाकी की जो आपके हाथ की जितनी भी उंगलियां होती हैं आपने उन सब का इस्तेमाल करना बर्ड को पकड़ने के लिए। ये जो दो उंगलियां, इससे आपने उसकी गर्दन पकड़ ली, यहाँ पे आके उसकी गर्दन आपने होल्ड कर ली, स्टक कर दी, उसको मतलब ब्लॉक कर दिया उसकी गर्दन को। यहाँ से मज़ीद ही अपनी गर्दन के नीचे नहीं कर पाता और आपको काट नहीं पाता। ठीक है, अंगूठा जो है, अंगूठे की पोजीशन ये होनी चाहिए कि अंगूठा आपका ये इस जगह पे आ जाना चाहिए इस तरह से। बाकी की ये जो तीन उंगलियाँ, ये तीन उंगलियाँ आपकी उसकी बॉडी के साथ, बॉडी के पीछे से आती हुई उसके पेट के ऊपर इस तरह से बंद हो जाएं। अब अगर आपने बर्ड को इस तरह से नहीं पकड़ा होगा, अगर आपकी ये वाले जो हाथ हैं ये दूसरी साइड पे इस तरह से खुले होंगे, सिर्फ आपने उसकी नेक को पकड़ा हुआ होगा, तो ये इसके ये जो फैदर हैं, फैदर को वो क्या करेगा, फड़फड़ाना शुरू कर देगा और उसके जो फैदर की जो शेप है वो ख़राब हो जाएगी और वो बर्ड के जो फैदर हैं वो भी डिस्टर्ब होने का खतरा होता है। ठीक है जी, तो इसलिए आपने कोशिश करनी है कि बर्ड्स को अच्छे तरीके से अपने हाथ के अंदर इस तरह से होल्ड करें। ये देखिए किसी भी तरह से उसका बॉडी का जो हिस्सा है वो बाहर की तरफ नहीं नज़र आ रहा होगा आपको। ठीक है, उसको प्रॉपर तरीके से हाथ के अंदर पकड़ा हुआ है और उसकी जो गर्दन है यहाँ पे आके ब्लॉक हो चुकी है। मज़ीद ना इससे ये ऊपर कर सकता ना ऊंचा कर सकता। अब ब्लॉकेज का मतलब ये नहीं है कि आपने इसको बिल्कुल ज़ोर से दबा के रखना, उसका गले बेचारे का घोड़ देना, ऐसा नहीं करना आपने। ठीक है, बिल्कुल नरम हाथों से, बिल्कुल जैसे गुलाब को आप पकड़ते हैं कि उसकी जो पंखड़ियाँ या उसके जो पत्ते हैं वो टूट ना जाएँ, इस तरह से आपने अपने बर्ड्स को भी बहुत प्यार से और बहुत मोहब्बत से पकड़ना, आराम से प्यार से उसको पकड़ें तो कुछ भी नहीं होता। ठीक है, तो ये दो तरीके थे बर्ड्स को पकड़ने के। आपने कभी भी बर्ड्स को इस तरह से नहीं पकड़ना, इस तरह से कभी भी नहीं बर्ड्स को पकड़ना। फ़र्ज़ करें जैसे ये है, ठीक है, इस तरह से कभी भी नहीं पकड़ना बर्ड्स को, ये तरीका बिल्कुल गलत है। अब देखें ये वाली उंगली भी आपकी उसकी चोंच के नीचे है और ये अंगूठा भी आपकी चोंच के नीचे है, तो इस तरह से बर्ड काटने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है। ठीक है, इस तरह से बर्ड को आप ख़ुद बाइट करवाने का चांस दे रहे हैं। ठीक है, इस तरह से आपने बर्ड को कभी भी नहीं पकड़ना। या तो एक तरीका ये है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, ये इस तरह से। ठीक है, एक तो तरीका ये है और दूसरा तरीका जो मेरी नज़र में सबसे बेस्ट है वो ये है। ठीक है, इस तरह से दो उंगलियों के दरमियान में। ठीक है जी, ये देखें आप, इस तरह से आप इजीली उसके फ्लाइंग फैदर भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आप उसकी रंप अगर आपने चेक करनी है तो इस तरह से आप उसकी रंप भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये देखें इजीली रंप भी चेक कर सकते हैं। आपने उसके जो टेल बार हैं वो चेक करने हैं, जैसे ओपलाइन के अंदर जो होता है अक्सर हमें देखने पड़ते हैं टेल बार बर्ड के,
तो वो भी आप इजीली इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो ठीक है जी। तो जी ये कुछ तरीके थे, ये कुछ टिप्स थे बर्ड्स को अपने हाथ के अंदर पकड़ने के हवाले से। तो उम्मीद है इससे आपको कुछ फ़ायदा हुआ होगा। तो हर बंदे का अपना तरीका होता है, कुछ लोग किस तरीके से पकड़ते हैं, कुछ लोग किस तरीके से पकड़ते हैं। जो तरीका मेरी नज़र में वैलिड था, जो तरीका मेरे लिए सूटेबल था और बर्ड्स मेरे हाथ में बिल्कुल कंफर्टेबल रहता है, वो मैंने आज आपको बता दिया। ठीक है, जो पॉइंट्स आपने अगर इसको नहीं समझ आए तो दोबारा से वीडियो को देखें और इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करें, तो इंशाल्लाह बर्ड ईज़िली आपके हाथ के अंदर कंफर्टेबल रहेगा। ठीक है जी। तो नेक्स्ट वीडियो तक वकास को दीजिए इजाज़त। अपना और अपने माँ बाप का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मुझे दुआ में लाजमी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।